उसका शीर्षक है माँ। रचना के पहले मैं रमेश शोध की 4 पंक्तियां पढ़ना चाहता हूं। मुझे अच्छी लगती हैं कि बहुत रोते हैं पर दामन हमारा नम नहीं होता। बहुत रोते हैं पर दामन हमारा नम नहीं होता। इन आंखों के बरसने का कोई मौसम नहीं होता। मैं अपने दुश्मनों के बीच भी महफूज रहता हूँ। मैं अपने दुश्मनों के बीच भी महफूज रहता हूँ। मेरी माँ की दुआओं का खजाना कम नहीं होता। इन पंक्तियों से प्रेरित होकर के मैंने भी अनंतदायिनी माँ पर कुछ पंक्तियां लिखने का दुस्साहस किया। दुस्साहस इसलिए कि मैंने अनंत को शब्दों की सीमा में पिरोने का प्रयास किया है। रचना प्रस्तुत कर रहा हूं कि भला वह क्यों बने कायर, निडरता क्यों न हो उस पर। भला वह क्यों बने कायर, निडरता क्यों न हो उस पर। दुआओं से भरा आंचल रखे रहती हो माँ जिस पर। भला वह क्यों बने कायर, निडरता क्यों न हो उस पर। दुआओं से भरा आंचल रखे रहती हो माँ जिस पर। कोई कांटा हटे या फूल बन जाए वो राहों का। कोई कांटा हटे या फूल बन जाए वो राहों का। तो असर यह भी समझ लें आप है माँ की दुआओं का। असर यह भी समझ लें आप है माँ की दुआओं का। मोहब्बत के सभी रिश्तों में सबसे पाक रिश्ता है। मोहब्बत के सभी रिश्तों में सबसे पाक रिश्ता है। इसी रिश्ते की खातिर जन्म लेता हर फरिश्ता है। फरिश्ता जो अनादि अनंत अखंड है, लेकिन चूंकि वह फरिश्ता है, सर्वस्व है, परिपूर्ण है, लेकिन अजन्मा है, वह जन्म नहीं लेता। तो जब वो ऊपर से इस धराधाम पर माँ का प्यार देखता है तो माँ का प्यार पाने को वो लालायित होता है। और मेरा मानना है कि शायद वो माँ का प्यार पाने के लिए ही फिर जन्म लेता है। ऊपर रहकर वो अजन्मा बना रहता है। तो मोहब्बत के सभी रिश्तों में सबसे पाक रिश्ता है। इसी रिश्ते की खातिर जन्म लेता हर फरिश्ता है, क्योंकि फरिश्तों पर वहां होता है सब, पर माँ नहीं होती। फरिश्तों पर वहां होता है सब, पर माँ नहीं होती। सो पाने प्यार माँ का रूह उनकी अवतरित होती। अलौकिक मैकेनिज्म है ये, इसे विज्ञान जाने ना। अलौकिक मैकेनिज्म है ये, इसे विज्ञान जाने ना। कि दर्द बेटे को तड़फे माँ, हंसे बेटा तो उछले माँ। हंसे बेटा तो उछले माँ। घने कोहरे में हल्की धूप की किरणों सरीखी माँ। घने कोहरे में हल्की धूप की किरणों सरीखी माँ। त्रसित मरुस्थल में शीतल जल की धारा सीखने की माँ। बड़े सौभाग्यशाली हैं वो जिन पर माँ का साया है। बड़े सौभाग्यशाली हैं वो जिन पर माँ का साया है। जीवन धन्य उनका जिनके सर पर माँ की छाया है। जो बेटा माँ की खातिर कष्ट सह सकता है जीवन में, जो बेटा माँ की खातिर कष्ट सह सकता है जीवन में, वो बेटा जीत जाएगा अवश्य जीवन रणांगन में। वो बेटा जीत जाएगा।